वो एक दिखाना चाहते हैं। जैसे कि एक टेबल फैन है, उसमें क्या होता है ना, जाम हो जाता है, नहीं घूमता है मोटर चलाने से। तो उसको में क्या करना है, पहले फैन को पूरा कवर ववर निकाल देना है। उसके बाद वो क्या है ना, जब मोटर रनिंग ज़्यादा घूमता है उसमें एक ऑयल देता है, वो लुब्रिकेशन के लिए यूज होता है, बूस का नहीं तो बेरिंग का। और इसमें बूस है तो ज़्यादा घूमने से वो जब हीट होता है वो ऑयल सभी सूख जाता है, नहीं मतलब ड्राई हो सूख जाता है। उसको क्या करना है, लुब्रिकेशन चाहिए। इसके लिए भी एक उसमें लुब्रिकेशन के लिए एक होल दिया है, देखिए यहाँ पे देख सकते हैं, बोथ साइड दिया है। उसको थोड़ा ऑयल की स्मेल आके दे देना है, उसके बाद वो बूस्ट फ्री हो जाएगा। उसके बाद मोटर घूमने लगेगा आराम से। अगर वारंटी है तो कुछ नहीं करने का, और वारंटी नहीं है ऐसे ही 6 मंथ में 4 मंथ में ऐसे ऑयलिंग करना है। ऑयलिंग से फैन अच्छे से घूमेगा, कोई जामी नहीं इशू आएगा। ठीक है दोस्त, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए।